अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं परदेश की बैठक। कौन से हैं वो 3 काम जो कि आपको खराटों से निजात दिलाएंगे और कौन से हैं वो 3 काम जो कि आपके खराटों की सिचुएशन को वर्स कर देंगे। आइए बात करते हैं डॉक्टर मुदस्सिर से, पूछते हैं कि वो 3 काम आखिर हैं कौन से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक अल्लाह है, का शुक्र, आप सुनाएं। बस जबरदस्त। जल्दी जल्दी जितनी हमारी बेगमात हैं जिनकी जिंदगी जीरन हुई है उनकी जिंदगी को बेहतर बनाएं। यार जितने आप एंथुसियास्टिक लग रहे हैं ना, मुझे लगता है आप बहुत खराटे लेते हैं। मैं नंबर 1 इसका जो है ना वो क्या कहते हैं, क्रिमिनल हुआ। अच्छा, 3 काम ऐसे हैं जो आप करेंगे तो खराटों से मिल जाएगी आपको निजात। पहला, वजन कम करें। ठीक हो गया। दूसरा, करवट लेके सोएं। ठीक हो गया। अगर आपको लगता है कि आप करवट लेके नहीं सो सकते तो अपनी शर्ट के पीछे बेगम को कहें कि यार एक टेनिस बॉल जो है वो स्टिच कर दे। अच्छा, तो ऑटोमेटिकली जब आप सीधे होंगे तो वो टेनिस बॉल आपको जगा देगी, आप दोबारा करवट लेके सो जाएंगे। अच्छा, ये मजाक नहीं है बाय द वे, ये एक सीरियस चीज आप बता रहे हैं। ओके। तो तीसरी चीज, ये दोनों चीजें काम नहीं कर रही तो फिर बेगम के लिए ईयर प्लग्स ले लें। मेरे ख्याल से जो सबसे आसान तरीका वो तीसरा ही है भाई, ईयर प्लग्स ले दो बेगम के। अच्छा, तीन वो कौन से काम नहीं करने? 3 काम जो हैं वो आपके खराटों को कर देंगे और मजीद खराब। वो 3 काम है। डू नॉट स्मोक। ठीक है। अगर आप दारू पीते हैं, डू नॉट ड्रिंक एक्सेसिवली। ठीक है। तीसरी चीज है स्लीपिंग पिल्स। ये स्नोरिंग को वर्स करती है। अच्छा, मैं तो समझा स्लीपिंग बिंग लो और सो जाओ। उसके बाद आप सोएंगे लेकिन आपकी बेगम या आपका पार्टनर जो है वो जगेगा, वो सारी रात जागता रहेगा। ठीक है, ठीक है। तो इसके अलावा कोई ऐसे मैजिक वॉन्ड नहीं है कि जिसकी वजह से हम उसको घुमाएंगे और आपके खराटे कम हो जाएंगे या खत्म हो जाएंगे? नो। अगर 3 चीजें ऐसी हैं कि अगर वो हो रही हैं तो फिर आपने अपने हेल्थ प्रैक्टिशनर से रब्ता करना है। अच्छा। आपने लाइफस्टाइल चेंजेस की, उसका कोई इफेक्ट नहीं आया। आपके खराटों की वजह से आपके पार्टनर की लाइफ इफेक्ट हो रही है। दिस इज नॉट अ जोक, दिस इज समथिंग वेरी सीरियस। क्योंकि खराटों की वजह से आपके पार्टनर उससे वो सो ही ना सके रात को। तीसरी चीज, आप दिन के टाइम भी स्लीपी रहते हैं। ठीक है। बैठे बैठे कुर्सी के ऊपर सो जाते हैं। अच्छा, अगर आपको ये 3 चीजें हैं तो आप अपने हेल्थ प्रैक्टिशनर से रब्ता यानी कि जो करें। तीसरी आपने अलामत बताई है वो ये है कि आपने रात को नींद कर ली, उसके बाद भी आपको सुबह इसी तरह की नींद के झटके आ रहे हैं। इसको मेडिकल के वर्ड्स में डे टाइम सोमनोलेंस कहते हैं। अच्छा। डे टाइम सोमनोलेंस का मतलब यह है कि आपको दिन के टाइम नींद आ गई है, बैठे बैठे आप सो गए हैं। आप कुर्सी पे बैठे हैं, आपको नींद आ गई है। आप सोफे पे बैठे हैं, आपको नींद आ गई है। गाड़ी चला रहे हैं, गाड़ी चलाते हुए नींद आ गई है। दिस कैन बी वेरी डेंजरस, दिस कैन बी लाइफ थ्रेटनिंग, नॉट फॉर योरसेल्फ बट आल्सो फॉर अदर पीपल एज वेल। ठीक हो। तो ये एक सीरियस सिम्टम है। इसका मतलब यह है कि आपकी बॉडी को एनफ ऑक्सीजन नहीं मिल रही, जिसकी वजह से आपकी नींद की क्वालिटी जो है वो सही नहीं हो रही और आपकी बॉडी टायर्ड है, जिसकी वजह से आपको दिन के टाइम नींद आ रही है। So this is a serious symptom that means you need to see your GP. ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम। मिलते हैं अगली बैठक में।